क्या आप जानते हैं कि एक प्रजाति की कवक होती है जिसे कॉर्डिसेप्स कहा जाता है और जिसके पुनर्जन्म करने का एक वास्तव मनोरंजक तरीका है। जब कॉर्डिसेप्स की एक कण किसी चींटी पर गिरती है तो यह चींटी के शरीर को संक्रमित कर उसके मस्तिष्क पर काबू पाती है। कवक चींटी के व्यवहार को मान्य करता है, उसे ऊंची ऊंची वनस्पति में चढ़ने और वहां अपने आप को बांधने के लिए मजबूर करता है। एक बार सुनिश्चित कर लिया गया, कवक बढ़ता है और आखिरकार चींटी के सिर से उग जाता है, अपने कणों को नीचे चींटियों को संक्रमित करने के लिए छोड़ता है। यह दिलचस्प और कुछ हद तक भयानक प्रजनन की विविधता को प्रकट करता है, जो प्राकृतिक रूप से जीवित रहने और विस्तार के लिए प्राकृतिक रूप से मौजूद रणनीतियों की अद्भुत विविधता का प्रदर्शन करता है।